दोस्तों, आप लोगों ने कई बार ट्रेन में यात्रा की होगी और कई बार इंटरनेट के द्वारा टिकट निकाला होगा। पर आपका टिकट अगर वेटिंग में हो तो आपका टिकट वैलिड नहीं होता, जबकि आप उसका पूरा पैसा पे करते हैं। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में ऐसा क्यों होता है, इसके क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। उस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप रेलवे से जुड़ी इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं और वो भी फ्री में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, अगर आप रेलवेज़ में यात्रा करने के लिए टिकट निकालते हो तो इसके लिए रेलवेज़ की तरफ से आप लोगों को दो तरह की सुविधाएं दी जाती हैं। एक होता है रेलवे स्टेशन पे लगा हुआ टिकट काउंटर, जिसे हम काउंटर टिकट कहते हैं, जो ऐसा दिखता है। और दूसरा होता है इंटरनेट के द्वारा आईआरसीटीसी की वेबसाइट से, जो ऐसा दिखता है। दोस्तों, अगर आप रेलवेज के काउंटर से टिकट निकालते हो और अगर आपकी सीट कंफर्म होती है, यानी कि आपकी बर्थ कंफर्म हो जाती है, तो वो बर्थ आपको अलॉट हो जाती है। पर अगर आपका टिकट वेटिंग लिस्ट में हो तब आपको बिना कोई सीट के यात्रा करनी होती है, और कोई सीट खाली हो तो आपके नाम से वो सीट अलॉट हो सकती है। पर ये तो तब होता है जब आप काउंटर से टिकट निकालते हो। लेकिन अगर आप इंटरनेट के द्वारा टिकट निकालते हो, यानी आईआरसीटीसी की वेबसाइट से, और अगर वो टिकट कंफर्म है तो आपके नाम पे कंफर्म बर्थ अलॉट हो जाएगी। लेकिन अगर वही टिकट वेटिंग में हो तो आपके नाम पर कोई बर्थ अलॉट नहीं होगी। पर चार्ट प्रिपरेशन के दौरान अगर वो सीट कंफर्म हो जाती है तो ठीक, अगर नहीं होती तो वो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाती है, आपका पीएनआर भी कैंसिल हो जाता है, और जो पैसे आपने टिकट के लिए पे करे हैं उसमें से कुछ पैसे कट कर, यानी कि कैंसिलेशन चार्जेस कट कर, आपके बैंक अकाउंट में या जिस भी एप्लीकेशन के थ्रू आपने पे किया है वहाँ पर आपको 3 दिन के अंदर ही अंदर पैसे रिफंड मिल जाएंगे। तब आपके पास यात्रा करने के लिए कोई टिकट नहीं होगा। लेकिन फिर भी अगर आप उस ट्रेन में यात्रा करना चाहते हैं तो आपको उस ट्रेन का जनरल टिकट या कुछ पेनल्टी चार्जेस पे करके यात्रा करनी होगी। पर बात आती है रेलवे इंटरनेट के द्वारा निकाले गए ई टिकट को कैंसिल क्यों करती है। दोस्तों, ई टिकट यानी इंटरनेट टिकट एक नॉर्मल साइज का होता है। इसका प्रिंट आउट A4 साइज पेपर का ही निकलता है, या वो एसएमएस के थ्रू रेलवे सेंड करता है अपने पैसेंजर्स को जब आप टिकट बुक करते हो, जिसका लोग मिसयूज कर सकते हैं। जैसे उस टिकट के जेरोक्स करवा के बहुत सारे लोग ट्रैवल कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास कोई कंफर्म बर्थ तो होती नहीं, उन्हें बस खड़े होकर यात्रा करनी होती है। तो ऐसे बहुत सारे लोग खड़े होकर यात्रा कर सकते हैं एक ही टिकट को लेकर। तो इसलिए रेलवेज उस टिकट को कैंसिल कर देती है, उस टिकट के पीएनआर को कैंसिल कर देती है। लेकिन काउंटर से निकाले गए टिकट कैंसिल नहीं होते, क्योंकि काउंटर से निकाले गए टिकट का जेरोक्स वैलिड नहीं होता है और इसका कोई मिसयूज भी नहीं किया जाता। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।